पार्ट 1 में मैंने आपको निमोनिटिस के बारे में बताया था। निमोनिटिस होता क्या है, एक तरीके का निमोनिया ही होता है जिसकी वजह से हमें इन्फ्लेमेशन होने लगती है। हमारे लंग्स में कुछ गुड बैक्टीरिया होते हैं जो कि हमारे फूड पार्टिकल्स को लेकर मल्टीप्लाई होने लगते हैं, और ये ज़्यादा मल्टीप्लाई होने लगेंगे तो हमारे लंग्स में इन्फेक्शन देने लगते हैं, जिसकी वजह से एक जगह हमारी जैम हो जाती है लंग्स में, और जिसे हम बोलते हैं एस्फिक्सिएशन बीमारी। अब इसकी वजह से हमें सफोकेशन भी फील हो सकता है और कभी कभी इवन डेथ भी हो जाती है। इसीलिए हमें खाने को अपने आराम से खाना चाहिए चबाकर, ताकि हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो और हमारा खाना भी अच्छे से डाइजेस्ट हो सके। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय, थैंक यू।